तो दोस्तों आप लोगों ने तो बहुत सारे च्युइंगम तो खाए होंगे, पर क्या होगा अगर बहुत सारे च्युइंगम पर रोड रोलर चढ़ा दिया जाए। तो आइए इस एक्सपेरिमेंट को देखते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ ने, यानी कि हमारे अमित भाई ने। तो आइए देखते हैं। जब तक पैकेट से च्युइंगम को निकाला जा रहा है तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक तो आप जरूर कर दोगे। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दिया, घंटे में दबा देना। तो दोस्तों वो समय आ जाता है जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, जब च्युइंगम के ऊपर रोड रोलर को चढ़ाया जाता है तो च्युइंगम बिल्कुल रोड रोलर के ऊपर पूरी अच्छी तरीके से चिपक जाता है। दोस्तों आपने देखा क्या हुआ। चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाए वीडियो अच्छा लगा तो।